नॉलेज आई वांट टू टेल यू समथिंग वेरी स्पेशल। ये व्लॉग उन बाइकर्स के लिए, उन राइडर्स के लिए, उन लोगों के लिए बहुत स्पेशल है जो लोग राइडिंग का शौक़ रखते हैं और मनाली में बाइक राइड करना चाहते हैं। Hey everyone, welcome to my channel. I am Medha and ये एकदम लास्ट ब्लॉग है मनाली सीरीज़ ब्लॉग का एंड दिस इज़ गोइंग टू कवर डिस्टेंस फ्रॉम मनाली टू कुल्लू। तो हम लोग का प्लान है बिजली महादेव जाने का, तो कोशिश करते हैं कि हम लोग को जाने मिल जाए। वैसे यहाँ पे लोगों ने बताया है कि रोड्स बंद है, मेंटेनेंस चल रही है, तो लेकिन वहाँ तक जाके देखते हैं कि क्या सीन है, क्या है, कैसे है। तो आज के राइड की शुरुआत हो चुकी है। हम लोगों ने प्यार सिंह जी से बाइक ले ली और सबसे पहले पेट पूजा करते तब कहीं आगे चला जाए। आगे क्या, कुल्लू ही जाना है। तो ब्रेकफास्ट के लिए तो भाई रिवर म्यूज़िक कैफ़े इज़ द बेस्ट। चलो अभी आज तो सब कुछ बंद है, इतनी सुबह यहाँ पे कुछ नहीं खुलता। इतना रात तक सब लोग जगते हैं ना कि सुबह हमेशा इन लोग की देर से ही होती है। ओके, आई कैन सी इट्स अ नाइस प्लेस। कोई है नहीं। Live music, nice. This man is playing some nice guitar and singing his own song. Great. Man, how beautiful is this place? बगल में ब्यास रिवर बह रही है। Get this bird chirping. Can you hear her? हम लोग का ब्रेकफास्ट हो गया और हम लोग चल रहे हैं कुल्लू की तरफ। अब आज सुबह से थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही है, जिस वजह से आप देख सकते हैं रास्ते थोड़े से ख़राब दिख रहे हैं। इन सब रास्तों पे मेरी बात लिख के नोट कर लो, प्लीज़ हिमालयन ही लो, नॉर्मल बुलेट या और कोई बाइक मत लीजिए, इसी को लीजिए। आई प्रेफर दिस। यार ये लोग कैसे पार कर रहे हैं रास्ता, बहुत ख़राब हो गया है रास्ता। यहाँ पे हम लोगों ने टी ब्रेक लिया है, कांगड़ी ढाबा। देख रहे हैं आप कि इतनी गंदे रास्ते पे मैं आपको फुल स्टेबलाइजेशन के साथ वीडियो दिखा रही हूँ, बिना हिले बिना डुले। थैंक्स टू द बाइक, थैंक्स टू द शूटिंग इक्विपमेंट। दूर अगर ध्यान से देखें तो दिन कुछ खुला खुला लग रहा है, मतलब वहाँ पे हम लोगों को बारिश नहीं मिलेगी। हाँ, एक्चुअली इट्स अ गुड थिंग कि यहाँ पे बारिश हो रही है, ठंड भी बहुत बढ़ गई है। वहाँ बारिश ना मिले तो ही बेटर है। कुल्लू और मनाली के बीच एक एरिया है, यहाँ पे पैराग्लाइडिंग होती है। इस साइड की यहाँ पे हाइट से होती है, पर मैंने अभी तक किसी को करते देखा नहीं, तो मैंने पैराग्लाइडिंग जो थी सोलांग में ही की थी, जैसा कि आपने मेरे पिछले वीडियो में देखा होगा।
आप इतना राइडिंग करते हुए लोगों को देखेंगे कि आपका मन ऑटोमेटिकली कर जाएगा यार कि चलो राइड करो। को पीछे छोड़ते हुए आगे बढ़ते हुए हम लोग आ गए हैं धूप भरे एरिया में और कुछ आराम मिला, कुछ राहत मिली। अच्छा, यहाँ की जो धूप है यार वो लगती है तो गर्मी लगती है, जैसे वो जाती है तो ठंडी लगती है। यहाँ का सिस्टम समझ नहीं आता। राइट में ये सब जो है ना, ये सब शॉल फैक्ट्रीज है। मतलब इससे पता चल रहा है कि कुल्लू बहुत नज़दीक है। गॉड कैसे अपनी कार निकाल रहा है। राइट लेना है और कुल्लू। आई थिंक ये बिजली महादेव का बोर्ड है। लेट्स गो यार।
रास्ता तो बहुत पतला दिख रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं। अभी लेकिन किसी ने हम लोगों को वहाँ एड्रेस बताया कि आपको जाने नहीं मिलेगा, क्योंकि रोड बंद है 4-5 दिन के लिए, मेंटेनेंस का कुछ काम चल रहा है। Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me meant to be in the great outdoors, forever free. और ये हम लोग पहुँच गए। यार ये तो दूर से ही दिख रहा है, रास्ता बंद है। तो वो गाइस ये लोग हम लोग को बता रहे हैं कि रास्ता जो है आगे बंद है, आप ज़्यादा से ज़्यादा 500 मीटर और आगे जा सकते हैं। यहाँ से अब वापस होना इज़ बेटर, क्योंकि ऑलरेडी शाम के 4 बज चुके हैं और अंधेरा हो जाए इससे पहले हम लोग मनाली वापस पहुँचना चाहते हैं। सो इट्स 8 PM एंड वी आर बैक इन मनाली। थोड़ा सा टाइम हम लोग मॉल रोड पे स्पेंड करेंगे एज इट्स आवर लास्ट डे, थोड़ी शॉपिंग करेंगे एंड उसके बाद कल हम लोग को वापस जाना है। That's all for today. With a very heavy heart I have to tell you कि मनाली सीरीज़ के सारे व्लॉग्स ख़त्म हो गए हैं, बट बहुत खुशी के साथ I want to tell you कि और फर्दर ब्लॉग्स बहुत जल्दी आने वाले हैं with some beautiful content and some beautiful destinations. Like the video, subscribe to my channel and share the video. तो आज के लिए टाटा।